Hey viewer, good morning. I wish all of you a very happy and Merry Christmas. A new blog. So आज ମୁଁ ନେଇକି ଆସିଛି ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଏପିସୋଡ and that is ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ରେସିପି and ସେଟା ରେସିପି ହିଁ ନୁହଁ, ସେଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ଫର୍ମୁଲା ଆମର ଏଇ सर्दी टाइम रे कफ एंड कोल्ड रु मुक्ति पाइबा ପାଇଁ। ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ସିଓର ଏଟାକୁ ଟ୍ରାଏ କରିବେ ବୋଲିକି ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି and वेलकम करुची आमर आज ओडिया ब्लॉग चैनल गोटे खुशी विथ मी एंड यूकू। ताले केमती अछंती आपण माने मु जानी छी बहुत खुशी रे थिबे एंड आज जेहेतु क्रिसमस तो क्रिसमस रे समस्त खुशी रे रहंतु एवं आमे लव स्प्रेड करबा ए क्रिसमस ओकेजन रे एंड आज टू स्टार्ट होची बड़ दिन एंड जानि चंती डिसेंबर माने होची खूब सारा ठंडा एंड आमे जानी छी कि डिसेंबर रु स्टार्ट हो जाए ठंडा। ठीक अच्छे ताले ओडिसा रे भी ठंडा स्टार्ट हो गलानी एंड ये ठंडार ओकेजन पाई मु आज रेसिपीटा ट्राए करिछि। आपण माने भी एटा को ट्राए करंतु एंड छोट छुआ माने जो माने कि बेसिकली हमर माने घरोई नुस्खा जोटा हम अदार ताकु रस दउछे कि किछि भी टाइप रो जहाँ भी दउछे कोल्ड एंड कफ पाई से माने हेजिटेट फील करंती एवं ताकु माने प्रिफर ही करती नहीं। बहुत सारा झमेला पर आमे चेष्टा करूँ कि छुआ मैंने खाई नि बोलिकी किंतु एटा होची गोटे कैंडी मु तैयारी करछि जोटा कि इजी ही आपण माने तांको कैंडी हिसाब रे दे परिबे एंड एटा केमती रेसिपी कौन निजे कॉलेज जाके आपण जानि परिबे एंड श्योर एटा को ट्राई करंतु एवं डेफिनेटली मु जानि पारुछि आपण माने एटा को रेसिपी ट्राई कला परे श्योर बेनिफिटेड हेबे। ये रेसिपी ट्राई करबा पूर्व इफ जदि आपन को मो वीडियो भल लागुछि ताले प्लीज लाइक कर दियंतु। आपन माने इंस्टाग्राम रे मध्ये फॉलो करि परिबे ताले एठी लिंक प्रोवाइड अछि। कमेंट करि जानंतु रेसिपी केमती अछि एवं आपन को किछि बेनिफिटेड हैला न नै एंड शेयर करंतु फ्रेंड्स एंड फैमिली रे जद्वारा कि से माने भी बेनिफिटेड हे जिवे ए नुस्खा द्वारा एंड मो चैनल रे आज नुआ अछंती ताले सब्सक्राइब कर नियंतु एंड बेल आइकन को हिट करंतु जद्वारा कि आपनको नुआ नोटिफिकेशन जहाँ भी मैं अपडेट करिबी संगे संगे मिल जिवो। ताले आसंतु जानि देबा हमर नुस्खा लेट्स गेट स्टार्टेड। ताले इठी मु इंग्रेडिएंट्स कहि दोछि ब्लैक सॉल्ट हनी गोटे लेमन गोटे कप सुगर तेजपत्र दालचीनी लौंग एवं इलायची छोट इलायची जोटा एंड अदा कंचा अदा नहीं पारिबा अदरवाइज पाउडर अदा नहीं पारिबा आइठी रोचे गुड़। चलंतु स्टार्ट करिबा। आमे फर्स्ट अदा को भलसे धोई देकी तार एमती माने जो छिलका थाए ताको आमे छड़े नबा पूरा अदा को भलसे आपण माने तार छालीटा जोटा रहउची ताको छड़े नेबे। देखंतु मु एठी छुरी द्वारा ताको छड़े दोची पूरा सफा कर नेबे एंड तापरे आमे ताको छोट छोट पीस करिकी आमे मिक्सी रे पकेबा एंड ताको पूरा भलसे स्मूथ पेस्ट गोटे बनेबा। देखंतु एमती छोट छोट काटी नेबे आपण एंड ताको पीसी नबा। तले एठी देखंतु मोर स्मूथ पेस्ट प्रस्तुत एमती आपण कंसिस्टेंसी देखि नियंतु। अन्य पटे आमे गैस ऑन करिकी एमती गोटे यूटेंसिल बसेबा गैस रे एंड आमे जो आम पाखरे जो सुगर रोची आमे डायरेक्ट सुगर सेथरे पकेबा। आपण जति क्वांटिटी रो सुगर नै छंती ताठू हाफ कप आपण वाटर यूज करिवे। देखो वाटर मु नै गली गोटे कप नहीं थी सुगर तो सुगर अनुसार मु हाफ कप पानी नहीं पानी मुझे ऐड कर देछि ताको भल से गोलेबे गोले देला परे आपण इथरे अदा पेस्ट जोटा हमें कर सारछे ताको हम पके देबा। फुल अदा पेस्ट आपण जो तक रहउछि सेथरे पकांतो एवं भल से ताको चीनीटा मेल्ट हैला पर्यंत पानी संगरे लिक्विड संगरे पूरा लिक्विड फॉर्मेशन हैला पर्यंत आपण ताको गोले की घांटी नेबे। तबर आम पाखे जो गरम मसला थिला ताको भलसे गुंड कर नेबे। मु तो ये हाफ गुंड करछि आपण चाहिए पूरा स्मूथ प्लेन पालिश गुंड करि परिबे। आपण सेटा को कले
इजी हम आपंकर मैंने खाइला टाइम रे जीभरे बाजबनी ताले आप सेमती भी करेंगे। मत सेमती गोटा ही पसंद तो मुझे जस्ट ताको अधा अधा करके पकई देची जस्ट टिके छेचिकी पकई देची। देखो दालचीनी इलायची सब पड़ सारापर तेजपत्र पकईली एंड लास्ट रे गुड़ भी यहाँ पकाउची। गुड़ पकईकी देखो पूरा लिक्विड फॉर्मेशन नहीं जाइए सबको भलसे आप घांटे एमती आपको पूरा भलसे घांटार अच्छी। एंड ये मुझे पकाउची गोटे चामच महू गोटे बड़ चामच महू आप यहाँ को भलसे स्टेयर करते जद्वारा कि यहाँ तले न लगे कथा आप भलसे देखते। मुझे नहीं जाऊँगी लेंबू हाफ लेंबू मुझे लेमन को आप हाफ काटी दिंतु एवं आपंकर देखिए क्वांटिटी देखिए आप लेमन ने तो हाफ नहीं हाफ लेमन स्क्विच करके नहीं जातु एंड ताकू बेले बेले एमती पानी रे पकईकी देखते जब जाए यहाँ गोटे गुला न तैयारी हो देखो ये हेलानी ताने यहाँ रेडी हैनी पानी रे मुझे ऑलरेडी टेस्ट कली एबे देखो मुझे आउ थे ट्राए करुच्ची पानी रे पकईकी यहाँ हो गलानी एबे हाथ रे देखो मुझे को करके देखी गुला होची ना नहीं तो यहाँ गोटे बॉल शेप हो जाऊँगी देखो हो गला तमें यहाँ रेडी हो गलानी ताले एबे आमे यहाँ गैस रु ओल्लै दबा। कंसिस्टेंसी रखा पड़ो यहाँ रेडी हो गला मुझे गैस रु ओल्लै देवी और ठंडा हाँपाई देवी किसी समय पर ठंडा हो गला आम एमती प्लेट रे ताको शेप करके नहीं जीवा ठंडा है छोट छोट राउंड शेप आपड़ करें। शेप दे देछि छोट छोट राउंड शेप रे एंड इटा मोर रेडी हो गला परे मुझे ब्लैक सॉल्ट को स्प्रेड करुच्ची ऊपर स्प्रिंकल करुच्ची जद्वारा कि इतरे गोटे स्वीट एंड सॉर माने आपन को लुण एवं मीठा दीटा जाक कॉम्बिनेशन रे भल गोटे लगे टेस्टी चॉकलेट कैंडी टाइप रो जेहेतु आम ये कैंडी प्रस्तुत करुचे तो ऑब्वियसली ये टाइप रो कैंडी हेले छुआ मैंने बेसी इंटरेस्ट नहीं कि ताको खाई नेबे से मुझे ब्लैक सॉल्ट को स्प्रेड कर एबे हमर टाइम रोची या को आम फ्रिज रे ठंडा हाँपाई भलसे छाड़ीदेव। देखो मु फ्रिज रे नहीं कि या को आपण चाहिए ओवरनाइट रखिपारे अदरवाइज 2 to 3 आवर्स इज एनफ तो एमती रखी नेबे आपण तो ये टाइम हो जाए 2 to 3 आवर्स। देखो मोर ए कैंडी रेडी आपण या को प्रिजर्व करके रखिपारे एवं जिते बड़े भी आपको इच्छा आप पर डे खाई पारे अदरवाइज सर्दी खासी रे आप छुआ मान को दे पारे एवं से माने बहुत खुशी रे खाई नेबे ताले आपण भी थरे एटा को ट्राई करके देखो तो मानकु ये वीडियो टी बहुत भल लागि थिबा एंड आपण माने घरे ट्राई करंतु एटा मोर आशा रहिबो ताले नेक्स्ट आपण मानक पई आउ किछि नुवा नै कि आसी आज पई एतिकी एंड निजर ख्याल नियंतु एवं के ट्राई करंतु कि ठंडा रु मुक्ति पावा पई माने जेमति कि किछि भी प्रिकॉशन ट्राई करंतु एंड अदरवाइज ए रेसिपी तो मैं आपन संगे शेयर करि सारी छी एटा को भी आपण यूज करंतु एंड आज पई एठी रहउची एंड टेक केयर बाय बाय।